Hey guys, what's up? Zed here. Welcome back to the channel. So first of all, Happy New Year. This first week has been very wild. तो मैं बिनिल एयरपोर्ट शोरूम में हूँ, बाहर खड़ा हूँ चस्टर ब्रेकर के साथ। वॉइस ओवर डालना पड़ा क्योंकि इट वाज टू विंडी दैट डे और ठंड से तो ऑन द स्पॉट कमेंट्री करने का मन नहीं कर रहा था। 2 दिन पहले मैं आया था 600i और 502 का टेस्ट राइड लिया था। 600i तो इतना स्मूथ था, मज़ा आ गया चलाने, 0 to 100 इन नो टाइम। ब्रेक्स भी पावरफुल थे और 502 तो पूरा सोफ़ा जैसा था। 100 की स्पीड में तो पता भी नहीं चल रहा था। 6 गियर 100 पे इट वाज लाइक 4000 RPM गाड़ी, मतलब एकदम नो वाइब्रेशंस। 600i और 300 में एक्सिल का स्लिप ऑन एग्जॉस्ट लगा हुआ था। लियोनचिनो 250 300 500 उसमें ऐसी प्रोजेक्ट लगा हुआ था। इट इज़ नॉट प्रोवाइडेड एसेसरी बाय द शोरूम, वो उसको अलग से लेना पड़ता। 600i का जो एक्सिल एग्जॉस्ट है इट कॉस्ट लाइक 56,000। बाकी सब बाइक्स तो ऑलमोस्ट सेम क्लास में है। मेरा FZ25 जैसा 250cc ये तो ये 250 300 टोर्नेडो 500 किसी का भी टेस्ट राइड नहीं लिया। और नो इम्पीरियल ये मेरा नहीं है, मेरा डैड का है। ही लाइक्स क्रूज़र्स। तो इसके पहले रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 कंसिडर कर रहे थे, लेकिन वो तो बहुत कॉमन है, कितना 20-30 साल से रोड पे दिख रहा है। और रिसेंटली तो थोड़े ही माइनर चेंजेस हुए, बस डिस्क ब्रेक्स आया। और कंपेयर्ड टू 350 VRV इज़ वे सुपीरियर। इसमें तो बहुत सारे एडिशनल फीचर्स है। इट हैज़ गियर इंडिकेटर और सबसे मेन चीज़ तो फ्यूल लेवल इंडिकेटर है और उसमें RPM मीटर भी है। तो दिस वाज समथिंग न्यू, चलाने मज़ा आया। इट हैज़ मिनी फीचर, इसमें क्लॉक भी है और जैसे साइड स्टैंड रख के इग्निशन दिया तो गाड़ी चालू नहीं होता, और से बहुत सारे सेंसर्स है इसमें। तो बुकिंग अमाउंट वाज लाइक 4000 और 1 मंथ वेटिंग पीरियड दिए थे, क्योंकि ऑर्डर पे ही बनता है और ये अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ तो हैदराबाद प्लांट से असेंबल होकर आया था। तो वी वेटेड फॉर लाइक 1 मंथ, दिसंबर में बुक किए थे इसको। वन थिंग आई नोटिस इज दैट जब भी गाड़ी स्टार्ट करते आइडलिंग मतलब एकदम 2000 RPM के ऊपर रहता है। जो नॉर्मली जो भी गाड़ी रहती है, जैसे मेरा भी FZ जो है, जब कोल्ड स्टार्ट करते गाड़ी को RPM इज़ लाइक 1600 to 1800। उसके बाद इंजन गर्म होने के बाद इट गोज़ 1500 RPM। बट इसमें तो 2000 क्रॉस कर देता। पता नहीं इसी ऑर्बिट करेंगे या क्या। और अभी भी एक्शन कैम नहीं लिया मेरे पास, स्टिल सेविंग फॉर इट। जुगाड़ कर दूंगा कैसे भी करके। पेपर वर्क चल रहा था तो शुरू में ऐसे ही टाइम पास कर रहा था। जस्ट इग्नोर द क्लिप्स ना, तो कुछ भी ऐसे कर देखा था। और कोई तो सुपर बाइक सामने से देखा नहीं था, बस 600i टेस्ट राइड जो लिया था वो मज़ा आ गई। 600i तो सबसे पहला जो सुपर बाइक में चलाया मैं, उसको बोल सकते सुपर बाइक से नेकेड बाइक, बट या तो वो भी मतलब सिमिलरली लगा मेरे FZ25 का सीटिंग में। जैसे पोस्चर था उसका, राइडिंग ट्रायंगल भी वैसे ही था, तो उतना एग्रेसिव नहीं लगा। आई एम लाइक इनटू सुपर स्पोर्ट्स, लेकिन प्रैक्टिकलिटी के लिए मेरे को FZ लेना पड़ा था। अपग्रेड करना है तो सुपर स्पोर्ट ही देखेंगे। आई कुड कंसिडर 600i। आई डोंट नो, मैं ऐसे बोल रहा है जैसे खरीदने वाला, लेकिन नहीं अभी नहीं, अभी 4-5 साल लग जाएगा। अच्छा, टॉकिंग अबाउट द प्राइस ऑफ द इम्प्रियाले हियर इन रायपुर, बेनिली रायपुर शोरूम, इट्स 2.11 ऑन रोड। और एसेसरीज़ में एक ही चीज़ लगाए हम, वो है लेग गार्ड। लेग गार्ड वॉज लाइक 3000। सो टोटल अपने को आया खर्चा 2.14 लाख ऑन रोड। स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट्स। एक वीक चलाने के बाद आई विल मेक अनदर वीडियो, और क्या क्या अपडेट्स है, कितना माइलेज दे रहा। वी डिडंट डू एनी माइलेज टेस्ट अभी, तो 3-4 दिन हुआ घर लाके थोड़ा लेट से वीडियो एडिट कर रहा, बिकॉज माई लैपटॉप वॉज स्क्रूड। एक दिसंबर में पूरी ट्रिप किए थे मेरा दोस्त के साथ, उसके पास भी FZ25 है, तो उसमें से
वी वेंट फ्रॉम रायपुर टू संबलपुर, तो उसका वीडियो बहुत सारे क्लिप्स है वो एडिट करने टाइम लगेगा. स्टे ट्यून्ड फॉर दैट एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग.